लिया था iPhone 8 Plus, उसका iCloud ओपन करने के लिए। भैया ने कहा था 2-3 दिन में हो जाएगा। फिर अभी सर 2 बजे के बाद आ जाइए। अभी 2 बजे के बाद आ जाइए, अभी भैया आए नहीं हैं। तो भैया से बात तो फोन करके कर लो कि क्या कहते हैं, क्या नहीं भैया, क्या हुआ होगा नहीं होगा। हाँ, नंबर दे रहे हैं, बात कर लीजिए भाई। कार्ड दे दो। नंबर हमारे पास है, आप बात करिए फिर। तुम्हारा फोन नहीं उठा रहे हैं ना। नहीं, कॉल करिए, मेरे सामने करिए आप। इसमें क्लास ले रहे होंगे ना, इसीलिए फ़ोन नहीं उठा रहे हैं। आज कभी भैया चलते हैं हमको। भैया नहीं उठाए। हाँ, तो अभी बात नहीं हो पाएगी सर। ये क्लास ले रहे हैं। कोई दूसरा नंबर दो जो उठा ले। एक ही चलाते हैं सर, भैया एक ही चलाते हैं सर। यार ये बताओ, हम टाइम निकाल के आए हैं उतनी दूर से, अब आप मुझे 2 मिनट में बोल दो कि भैया बाद में आएंगे, तो यार ये तो कोई बात नहीं। या तो फोन करके आंसर दीजिए, या तो हमको फेस टू फेस आंसर दीजिए। हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये बात तो गलत है ना। वहाँ भेज दो। 1-2 महीने हो गए लगभग। आप वहाँ चले जाइए, फेस टू फेस बात कर लीजिए। हाँ है सर, जो माता साहब जाके हाँ। हाँ। हॉल नंबर 8 स्लिप दे दो, उसमें एड्रेस है। आप वहाँ चले जाइए सर, वो सब कुछ बता देंगे वहीं पे आपको। सेट खोलो ब्लैक वाला, उसके साइड में। हाँ, उसके साइड में। इसमें ज़रा सिम डालो, देखो चार्जिंग, नेटवर्क, माइक, स्पीकर, रिंगर, ज़रा चेक करो। शॉप नंबर 8 पे बैठे हैं। जी, तो अपनी सिम डालो इसमें। सिम डालो, फिर मेरे फ़ोन से अपने नंबर पे कॉल करो। देखिए अभी मेरी मुलाकात हो रही है, नहीं तो भैया आईफोन वाले आए थे, उनका क्या किया है, ठीक है। ठीक है। फोन तो उठा के जवाब तो दीजिए। नाम क्या है सर? बबलू चौधरी। ठीक। बार बार रिपीट हो रहा है। ऑन करो।
अभी हम कर ले रहे हैं। गाना चेंज कर दे यार, वो नहीं लगेगा। पता चल रहा है हो रही है चार्जिंग चेक करो।